साथियों नमस्कार। जैसा कि हम जानते हैं सीमेंट कारखाने में कई तरह के खतरे मौजूद हैं। उनमें से आवाज़ भी एक मुख्य खतरा है। प्लांट में कई ऐसे क्षेत्र हैं जैसे सीमेंट मिल, ट्रकों का आवागमन या कोई कहीं ग्राइंडर या इस तरह की कोई मशीन यूज कर रहे हैं जिसमें से तेज ध्वनि है, तो उस क्षेत्र में हमें कानों के बचाव के लिए प्रिकॉशन लेना बहुत जरूरी है। उसके लिए हमने हर क्षेत्र में लिखवा रखा है कि ये तीव्र ध्वनि क्षेत्र है। इसके अलावा हमारे पास दो तरह के पीपीज हैं कानों के बचाव के लिए, जैसा कि आप देख रहे हैं, ईयर प्लग एंड ईयर मफ। ईयर प्लग और ईयर मफ का चुनाव करते समय हम एनआरआर रेटिंग का ध्यान रखते हैं। एनआरआर रेटिंग के हिसाब से हम लोग इसका प्रयोग करते हैं।